दोस्तों ये है VST शक्ति MT 932 जो कि 30 HP और 4 सिलेंडर नेचुरली एस्पिरेटेड के साथ आता है। गियरबॉक्स की बात करें, इसमें आपको जो ना 12 स्पीड वाला लो हाई मीडियम वाला गियरबॉक्स मिलेगा। 3 स्पीड वाली इसमें आपको PTO मिलेगी। 25 लीटर का जो है वो इसमें आपको ट्रैक्टर में डीजल टैंक मिलता है। अगर हम इसके फाइनल ड्राइव की बात करें तो इसमें जो ना बुल गियर वाली फाइनल ड्राइव आती है। लिफ्टिंग कैपेसिटी की बात करते हैं तो इसमें आपको 1200 kg की जो लिफ्टिंग कैपेसिटी मिलेगी। 25 HP की जो इसमें आपको PTO HP मिलेगी। दोस्तों फुल वीडियो जो है ना अपने यूट्यूब चैनल पर है, आप जगह देख सकते हैं। धन्यवाद।